उबली हुई चाय पत्ती के फ़ायद और इसके इस्तेमाल के बारे में किसी को नहीं पता अगर आपको भी नहीं पता तो इस वीडियो को शुरू से आखिर तक लाजमी देखें ताकि आप भी जान सकें इसके फायदे क्या हैं और इसको कैसे इस्तेमाल करना है आज की इस वीडियो में हम आपको उबली हुई चाय पत्ती के फायदे के बारे में और इस्तेमाल के बारे में बताएंगे बसमिल्लर मेरी तरफ से आप सब देखने वालों और सुनने वालों को बहुत बहुत वालेकुम दोस्तों नए दिन की शुरुआत हो या नए रिश्तों की शुरुआत या लेजी लेस थकावट को दूर भगाना हो या गपशप का बहाना हो तो हमें दरकार हो जाए सिर्फ एक कप चाय हाय हाय सुबह से शाम तक ना जाने कितने ही चाय के कप हमारे गले से नीचे उतर जाते हैं चाय में कैफ़न होता है जो हमारे दिमाग और असाबी निज़ाम की हौसला अफजाई करता है जो आपको अलर्ट रहने और थकावट से दूर रहने में मदद फराम करता है इसलिए चाय या कॉफ़ी पीने के फ़ौर बाद हमारे जिसम में अनर्जी पैदा हो जाती है लेकिन जहाँ चाय पीने के बहुत से फ़ायदे हैं वहाँ इसकी बची हुई पत्ती भी आपके बहुत काम आ सकती है हम अक्सर चाय पीने के बाद उबली हुई पत्ती जो इसमें बचती है उसे बेकार समझकर फेंक देते हैं लेकिन हम चाहें तो इस उबली हुई पत्ती से यानी बची हुई पत्ती से बहुत से फ़ायदे हासिल कर सकते हैं चाय बनाने के बाद बची हुई पत्ती को साफ पानी से धोकर साफ़ कर कर रख लें चाय पत्ती को इस तरह से साफ करें कि इसके अंदर से चीनी की तमाम मिठास ख़त्म हो जाए और सिर्फ पीछे पत्ती ही बचे इस बची हुई पत्ती को हम अलग अलग तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं उबली हुई चाय पत्ती के फ़ायद और इसके इस्तेमाल के बारे में किसी को नहीं पता अगर आपको भी नहीं पता तो इस वीडियो को शुरू से आखिर तक लाजमी देखें ताकि आप भी जान सकें इसके फायदे क्या हैं और इसको कैसे इस्तेमाल करना है आज की इस वीडियो में हम आपको उबली हुई चाय पत्ती के फायदे के बारे में और इस्तेमाल के बारे में बताएंगे तो आइए दोस्तों आज हम जानते हैं उबली हुई चाय पत्ती के फ़ायद और इसके इस्तेमाल के बारे में ज़ख्मों को भरने के लिए उबली हुई चाय पत्ती का इस्तेमाल किया जा सकता है चाय पत्ती में एक ऐसा एंटीबायोटिक गोम पाया जाता है जो जख्म भरने में बहुत मदद फराम करता है और बड़े बड़े ज़ख्म भी जल्दी भर जाते हैं और जल्द ही ठीक हो जाते हैं चाय पत्ती के उबले हुए नीम गर्म पानी के साथ अपने ज़ख्मों को धोकर साफ़ करें ये एक तरह से एंटी का काम करती है आप चाय पत्ती का इस्तेमाल अपने ऑफिस और घर के शीशों को चमकाने के लिए भी कर सकते हैं ऐसा करने के लिए आपको सिर्फ करना ये है कि चाय पत्ती को पानी में डालकर अच्छी तरह से उबाल लेना है इस उबले हुए पानी को छान कर अलग कर लेना है और उसे किसी बोतल में डालकर शीशे पर स्प्रे करना है स्प्रे करने के बाद एक अखबार का टुकड़ा लेकर उससे उसे, उसे साफ़ करना है आपका शीशा फौरन चमक जाएगा इस तरह से इसे हम एक स्प्रे क्लीनर के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों जब घर वगैरह की सफाई की जाती है तो अक्सर यही सोचा जाता है कि हमारा फर्नीचर किस तरह से साफ़ किया जाए ताकि वो नए जैसा चमक जाए मगर ऐसा हमसे नहीं होता लेकिन आपको अब इसकी टेंशन नहीं लेनी क्योंकि हम उबली हुई चाय की पत्ती से आपको फर्नीचर को नए जैसा चमकाना बता रहे हैं इसके लिए हमें करना ये होगा कि हमें कुछ पत्ती लेकर पानी में डालकर उसे उबालना है अच्छी तरह से उबलने के बाद हमने उस पत्ती को बचा लेना है और पानी को ज़ाया कर देना है और दोबारा उसके अंदर नया पानी डालकर उसको एक बार फिर उबालना है दोबारा उबले हुए इस पानी को हमने ज़ाया नहीं करना इस पानी को हमने अपने फर्नीचर को साफ करने के लिए इस्तेमाल करना है इसलिए इसको छानकर पत्ती ज़ाया कर दें और जो उबला हुआ पानी बाकी बचा है इस पानी को हमने रख कर इसके अंदर हमने किसी मलमल के कपड़े से नरम कपड़े से इसको भगो कर हल्का हल्का अपने फर्नीचर को उससे साफ़ करना है इस तरह से हमारा फर्नीचर जैसे जैसे हम उस पर कपड़ा फेरते जाएंगे उससे इसके तमाम दाग धब्बे और गर्द ख़त्म हो जाएगी और फर्नीचर एकदम न्यू होकर चमकना शुरू हो जाएगा दोस्तों पेड़ बूटे तो हर घर में लाजमी मौजूद होते हैं और चाय पत्ती का इस्तेमाल हम फर्टिलाइजर यानी खाद के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं पौधों को हरे भरे और खूबसूरत करने के लिए थोड़े थोड़े वक्फे के बाद उन्हें खाद देने की ज़रूरत होती है ऐसे में हम चाय पत्ती को खाद के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं इससे पौधे सेहतमंद होंगे और ग्रोथ भी करेंगे और बहुत जल्द खूबसूरत होकर खिल उठेंगे तो दोस्तों ये थे उबली हुई चाय पत्ती के फ़ायदे और इसका इस्तेमाल वैसे तो हम इसे रोजाना बेकार समझकर फेंक ही देते थे मगर शायद अब हम इससे कभी ना कभी कोई ना कोई फ़ायदा ज़रूर उठा सकेंगे आज की ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और अगर आप हमारे चैनल केयर फैक्ट्री लाइफ पर न्यू हैं तो हमारे चैनल केयर फैक्ट्री लाइफ को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और इसके साथ मौजूद बेल आइकॉन के बटन को दबाकर नोटिफिकेशन लाजमी ऑन कर दें ताकि आपको हमारी आंदा आने वाली तमाम नई वीडियोस फौरी मिल सकें और आप भी देख सकें हमारी वीडियो सबसे पहले इस वीडियो को अपने तमाम रिलेटिव और दीगर अहबाब को व्हाट्सएप इंस्टाग्राम और फेसबुक पर लाजमी शेयर कीजिएगा ताकि वो भी जान सकें उबली हुई चाय पत्ती के क्या क्या फ़ायदे हैं और क्या क्या इस्तेमाल जल्द मिलते हैं नई वीडियो के साथ जब तक के लिए दीजिए इजाज़त अल्लाह हाफिज़